क्या आपको जायफल के फ़ायदे पता हैं? अगर नहीं पता तो चलिए जानते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू बेबी हेल्थ एंड केयर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जायफल के फ़ायदे कौन से हैं, किस चीज़ों में हमें उसे देना चाहिए और ख़ासकर बच्चों पे जायफल के कितने और किस तरीके से फ़ायदे होते हैं। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए क्योंकि हम वीडियो के फ़ायदे तो जान जाएंगे, लेकिन जब तक आप सही मात्रा में सही एज में बच्चे को वो जायफल पेस्ट नहीं देंगे तो उसका फ़ायदा मिलेगा ही नहीं। इसीलिए मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी कि आपको एज के अकॉर्डिंग कितना जायफल बच्चों को खिलाना चाहिए जिससे कि बच्चों को उसे पूरा फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए ताकि आपके सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको पता ही है क्या करना है, थम्स अप ज़रूर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। इससे हमें भी बहुत ही मोटिवेशन मिलता है और भी ऐसे वीडियोस बनाने का जो कि आपके बेबी के केयर में और आपके बेबी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगी। तो चलिए फिर फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि जायफल के फ़ायदे क्या हैं। जायफल एंटीबायोटिक है, इसके साथ ही वो एंटीबैक्टीरियल भी है जिसके वजह से उसके बहुत से फ़ायदे होते हैं। सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, इन सारी चीज़ों के लिए तो जायफल एक रामबाण इलाज है। इसके अलावा बहुत से बीमारियों में भी जायफल बहुत ही हेल्पफुल होता है। बस एक कंडीशन है कि इसे सही टाइम पे और सही मात्रा में लेनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये बहुत सी बीमारियों को ऐसे ठीक कर देता है। बच्चों की बीमारियों में भी जायफल बहुत ही अहम भूमिका निभाता है। बच्चों के बहुत सारी बीमारियों में भी जायफल बहुत काम आता है और वो बच्चे की बीमारियों को तुरंत ठीक कर देता है। तो चलिए फिर हम जानते हैं कि बच्चों की कौन सी बीमारियों में जायफल कब, कितना और कैसे देना चाहिए जिससे कि बच्चों को इसका पूरा फ़ायदा मिले। सबसे पहला है जो हर बच्चे में एकदम कॉमन प्रॉब्लम है और वो है सर्दी, ज़ुकाम और खांसी। जायफल एंटीबैक्टीरियल तो है ही, इसके अलावा ये सीजनल इन्फेक्शन को भी दूर भगाता है। यानी बारिश के मौसम में या फिर सर्दी के मौसम में ऐसे सीज़न के अकॉर्डिंग जो इन्फेक्शंस आते हैं या फिर जो वायरल फीवर या सर्दी ज़ुकाम होते हैं उनको भी ये बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक करता है। जायफल गर्म तासीर का होता है, इसे खाने से बॉडी में गर्मी आती है जिससे कि सर्दी ज़ुकाम को भी ये ट्रीट करता है। अगर बच्चे को खांसी है तो उसमें भी जायफल बहुत अच्छा है। जायफल को पीस कर शहद के साथ मिलाकर बच्चों को देने से बच्चे की खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। लेकिन ये रेमेडी 1 साल से ऊपर के बच्चों पे ही ट्राई करें क्योंकि 1 साल से छोटे बच्चों को शहद नहीं देना चाहिए। इसीलिए जो बच्चे 1 साल से बड़े हैं उनके लिए जायफल को पीस कर उसका पेस्ट बना लें और उसे शहद में मिलाकर बच्चों को खिला दें। इससे बच्चों की खांसी बहुत ही जल्दी आराम हो जाता है। अगर बच्चे को खांसी है और बच्चा 6 महीने से छोटा है तो क्या करना चाहिए? तो ऐसे सिचुएशन में आप बच्चे को कुछ खिला तो नहीं सकती हैं, तो उसके लिए क्या करें, जायफल का पेस्ट बना लें। एक पत्थर लें, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर जायफल को घिस लें और उसका पेस्ट निकाल लें। अब इस पेस्ट को बच्चे के माथे पर और उसके छाती पर लगाकर उसे सूखने दें। ये 6 महीने के कम वाले बच्चे की रेमेडी है, उन्हें हम खिला तो नहीं सकते, इसीलिए उन्हें ये पेस्ट लगाना है। इससे बच्चों की खांसी बहुत ही जल्द आराम हो जाती है। इसके अलावा अगर बच्चे 6 महीने से 12 महीने के बीच के हैं तो आप उनको ये पेस्ट 0.5 ml, याद रखें 0.5 ml आपको खिलाना है जिससे कि बच्चे को सर्दी ज़ुकाम से आराम मिलता है और उनकी खांसी भी जल्द ठीक हो जाती है। लेकिन 0.5 ml, इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखें। अगली बीमारी है गैस और पेट में दर्द। अक्सर बच्चों को गैस, कॉन्स्टिपेशन, पेट में दर्द, पेट फूलना, डाइजेशन प्रॉपर ना होना, इन जैसे बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसकी वजह से बच्चे बहुत रोते हैं। तो ऐसे में आप क्या कर सकती हैं, आप नटमेग यानी जायफल को घिस लीजिए, उसका पेस्ट बना लीजिए, फिर उसे शहद या देसी घी में मिलाकर बच्चों के पेट पर और उसकी नाभि पर लगा दीजिए। इससे ये होगा कि बच्चों के पेट फूलने और पेट दर्द से प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी आराम हो जाएगा और उन्हें गैस से भी राहत मिलेगी। तो आप इस रेमेडीज़ को अपने बच्चों पे ज़रूर ट्राई करें अगर उसे गैस और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो गई है तो। अगर किसी वजह से बच्चे के मुंह में छाले हो जाते हैं तो उसे भी आप जायफल की मदद से ट्रीट कर सकते हैं। ये रेमेडी 6 महीने के ऊपर के बच्चों पे ही ट्राई करें।
अगर बच्चे के मुंह में छाले हो गए हैं तो जायफल का पाउडर बना लें और उसे शहद के साथ या फिर मिश्री के साथ मिलाकर बच्चों को खिला दें। इससे बच्चे के पेट को ठंडक मिलती है और मुंह के छालों से भी उसे जल्द ही आराम मिल जाता है। अगर बच्चे के कान में दर्द है, बहुत बार आपने देखा होगा कि छोटे बच्चे अक्सर कान खुजाते रहते हैं या फिर कान में उंगली डालते रहते हैं, तो ऐसे में भी उनके कान के दर्द को भी जायफल से ठीक किया जा सकता है। जायफल एंटीबैक्टीरियल के साथ साथ एंटी फंगल भी है, जिससे कि ये कान के दर्द में बहुत ही राहत दिलाता है। अगला जायफल का फ़ायदा ये है कि इससे आप बच्चे की भूख को बढ़ा सकते हैं। जी हाँ, अगर बच्चे को भूख नहीं लगती है या फिर बच्चा बराबर खाना नहीं खाता है तो जायफल को दूध के साथ मिलाकर आप बच्चे को पिलाएं। इससे बच्चे की भूख बढ़ती है और इसके साथ साथ उसकी इम्यूनिटी भी बहुत ही स्ट्रांग होती है। तो ये तो थी बच्चों की 5 बीमारियां जिससे कि बच्चों को प्रॉब्लम होती है, और एक चीज़ से आप बच्चों की इस 5 बीमारियों को कैसे ट्रीट कर सकते हैं। इसको तो हम यूँ भी कह सकते हैं कि 5 बीमारियां और एक इलाज। तो चलिए अब ये जानते हैं कि इसकी क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए। यानी जायफल तो हम बच्चों को दे रहे हैं, लेकिन एज के अकॉर्डिंग कितने एज में बच्चों को कितनी क्वांटिटी में जायफल देना चाहिए। अगर बच्चा 0 से 6 महीने के बीच का है, यानी 6 महीने से छोटा है, तो आप उसे जायफल बिल्कुल ना खिलाएं, किसी भी फॉर्म में ना खिलाएं, क्योंकि 6 महीने से छोटे बच्चों को कुछ भी नहीं देना चाहिए। हाँ, लेकिन आप एक्सटर्नल यानी ऊपर से अप्लाई कर सकती हैं। जायफल का आप पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को बच्चे की बॉडी पर ऊपरी तरीके से अप्लाई कर सकती हैं, जिससे कि बच्चों को इसका फ़ायदा होगा। अगर बच्चा 6 महीने से 1 साल के बीच का है तो उन बच्चों को 0.5 ml नटमेग दे सकती हैं। यानी आप पाउडर बनाएं या फिर पेस्ट बनाएं। अगर पेस्ट बनाती हैं तो 0.5 ml, और अगर आप पाउडर के फॉर्म में देती हैं तो सिर्फ 1 चुटकी। ये बच्चे के लिए काफ़ी होता है, 1 साल से छोटे बच्चों के लिए। और अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो उसके लिए आप 1 ml दे सकती हैं। यानी अगर आप पेस्ट बना रही हैं तो 1 ml और पाउडर के फॉर्म में दे रही हैं तो 2 चुटकी। ये 1 साल से बड़े बच्चों के लिए काफ़ी है। इस तरीके से जायफल का पेस्ट या फिर पाउडर देकर आप बच्चे की 5 बीमारियों को ट्रीट कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और जायफल के इतने फ़ायदे क्या आपको पता थे, ये भी हमें कमेंट करें। और इन सारे फ़ायदों के साथ अगर आपको जायफल के कुछ और फ़ायदे पता हैं तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। ये हमें तो पता होगा ही, हमारे साथ और भी पेरेंट्स को ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करें, और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।